गाइस हमारा राइस स्टार तो हमें छोड़ के चला गया, लेकिन उन्होंने जाने से पहले क्या कहा था पता है? मैं पर दोपहर का शहर हूँ तो कल कोई और आएगा जो मेरे से अच्छा खेलेगा। कल काफी दूसरे लोग आएंगे जो आपसे अच्छा देखेंगे। तो मैं लिख के देता हूँ, कोई नहीं आएगा। पर एक सच बात बताओ भाई, आप लोगों ने ना हमारे राइस स्टार को छोड़ के इन चूतिए क्रिएटर को सपोर्ट किया। जब उनको मारने की धमकी मिला था, गेम छोड़ने के लिए मजबूर किया गया था, तब आप लोगों ने इनको सपोर्ट नहीं किया। लेकिन अब मैं उनके साथ खड़ा हूँ, मैं उनको सपोर्ट करूंगा। क्या आप लोग मेरा साथ नहीं दोगे? तो जो भी मेरे साथ खड़ा है ना, वो सभी फॉलो करके कमेंट सेक्शन में रेड हार्ट स्पैम कर दो। हम सब मिलकर राइस स्टार को वापस लाएंगे।